السلام عليكم كلاس، كلاس آج ہمارا لیکچر 3 وعلیکم السلام اور جو لیکچر 2 ہے اس میں ہم نے چار مین ٹاپکس کو کور کرنا ہے، فائنینس اینڈ اکاؤنٹنگ، انیٹمی آف سافٹ ویئر ہاؤس، کمپیوٹر کانٹریکٹس، انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس۔ یہ سلائیڈ میں نے آپ کے ساتھ گروپ پہ شیئر کر دی ہے، یہ سلائیڈ ابھی فائنلائز نہیں ہے، انشاءاللہ یہ سلائیڈ جب ہم یہ کمپلیٹ کریں گے تب یہ فائنلائز ہو جائے گی۔ اس ٹائم نمبر آف سلائڈ، نمبر آف پیجز جو ہیں وہ زیادہ ہیں، وہ وقت کے ساتھ ساتھ کم ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اس ویک میں جب یہ کمپلیٹ ہو جائے گی تو یہ نمبر آف پیجز موسٹ پرابلی اس سے کم ہوں گے، لیکن یہ سلائڈ چار ٹاپکس کو کور کرتی ہے۔ تو آج ہم پہلا ٹاپک شروع کرتے ہیں جو کہ فائنینس اینڈ اکاؤنٹنگ سے ریلیٹڈ۔ فائنینس اینڈ اکاؤنٹنگ، اینی آرگنائزیشن کین ناٹ بی سکسیزفل انلیس اٹس فائنینسز آر ساؤنڈلی مینجڈ۔ کوئی بھی آرگنائزیشن ہے، جب تک اس کے پیسوں سے ریلیٹڈ معاملات کو پراپر طریقے سے مینیج نہ کیا جائے، وہ کمپنی یا آرگنائزیشن کو اچھے طریقے سے نہیں چلایا جا سکتا۔ ان دس سیکشن دوز آسپیکٹس آف فائنینس اینڈ اکاؤنٹنگ ود وچ In this section, those aspects of finance and accounting with which the newly generated software engineer is most likely to come into contract or contact are emphasized. جب آپ لوگ اپنی کوئی اپنا سافٹ ویئر ہاؤس بناتے ہو اور اپنا کوئی پروڈکٹ یا سروس لانچ کرتے ہو، تو اس ٹائم جو آپ مختلف فائنینشیل کانٹریکٹس کے اندر انڈلج ہو سکتے ہو، ان کو ہم ان سلائڈس میں کور کریں گے۔ سب سے پہلے ہے دا نیڈ آف کیپیٹل۔ کیپیٹل کہتے ہیں پیسے کو، اور یہ آپ کو کمپنی بنانے اور کمپنی چلانے کے لیے درکار ہے۔ اٹ از ناٹ ان کامن فار ریسنٹ گریجویٹس ان کمپیوٹنگ ٹو اسٹارٹ دیئر اون کمپنی دیٹ پرووائڈ سافٹ ویئر سروسز، کانٹریکٹ ہائر سروسز ڈیزائن، کانٹریکٹ ہائر سروسز ڈیولپ پیکیجز۔ اچھا جی، جو آپ نیا سافٹ ویئر ہاؤس بناؤ گے، اس میں دو قسم کے ماڈل ایگزسٹ کریں گے۔ ایک یہ کہ آپ کوئی پروڈکٹ بنا کر بیچتے ہو، آپ نے پوائنٹ آف سیل سسٹم بنایا، آپ نے بنا کر بیچا، تو اس کی کاسٹنگ تھوڑی فرق ہے ایز کمپیئر ٹو آپ نے کسی ایسی کمپنی جو کہ باہر کی ہے اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر لی، اور آپ نے کہا کہ جی ہم آپ کے پروڈکٹ کو پاکستان میں سیل کریں گے تو اتنا پرسینٹ کمیشن ہمارا۔ تو دونوں سینیریو کے اندر آپ کو کیپیٹل چاہیے ہوگا کہ آپ اپنا سیٹ اپ ایگزسٹینس میں لا سکو۔ اگر آپ خود سے ڈیولپمنٹ کرتے ہو تب آپ کو ڈیولپرس ہائر کرنے ہیں، اگر ایون آپ نے کانٹریکٹ سروسز بھی پرووائڈ کرنی ہے تب بھی آپ کو مینجمنٹ اسٹاف چاہیے، آپ کو آفس چاہیے، اس سارے کے لیے آپ کو پیسہ چاہیے، کیپیٹل چاہیے۔ دے ول بی ان نیڈ آف سم منی ٹو اسٹارٹ وینچر، جو نئے اسٹوڈنٹس ہیں۔ اس کے بعد ہے جی دا نیڈ فار کیپیٹل، نیا جب ہمیں کیپیٹل درکار ہے تو وہ اس کی وجہ کیا ہے، ہمیں کیپیٹل چاہیے۔ کیپیٹل ول بی نیڈیڈ فار سیلریز، آپ نے لوگوں کو سیلری پے کرنی ہے، رینٹس اینڈ بلس، اکوپمنٹ، کاسٹ آف ایڈورٹائزنگ، یہ تو آپ آسانی سے سارے سمجھ آؤ گے۔ لیکن ایک ہے مسلینیس ایکسپینس۔ مسلینیس ایکسپینس وہ ہوتا ہے جو ہم کسی مین ہیڈ میں نہیں لے کر آتے، جس طرح سیلریز ہے تو اکاؤنٹس کے اندر سیلریز کا ایک ہیڈ ہوگا، ہیڈ کے نیچے جو امپلائی ہیں ان کی ڈیٹیلز ہوں گی اور ریلیٹڈ سیلریز ہر منتھ مینیج کی جائیں گی اور نوٹ کی جائیں گی کہ ہم نے کس کو کتنی دیں گے۔ لیکن مسلینیس میں آتا ہے کہ جی آپ نے جو اپنے امپلائی ہیں ان کے لیے نیسلے کا پانی منگوایا ہے، آپ نے ڈسپینسر رکھا ہوا ہے، یا پھر آپ نے کوئی منتھلی اینڈ پہ پروگرس کے پہ ریوارڈ رکھا ہوا ہے۔ تو یہ مسلینیس چیزیں، یہ ریگولر چیزیں نہیں ہیں، لیکن یہ ویریبل ہیں اور ان کا کوئی سیپریٹ ہیڈ درکار نہیں ہے، اس لیے ساری کے ساری اس طرح سے مسلینیس ہیڈ کے اندر آ جائیں گے۔ پھر آجی انٹرسٹ آن منی بوروڈ، اگر آپ نے کسی سے پہلے سے کمپنی کے نام پہ قرضہ لیا ہے اور آپ اور کیپیٹل کسی تھرڈ پرسن سے لیتے ہو، تو آپ جو پہلے پرسن جس سے آپ نے قرضہ لیا ہے آپ اس کو پے بیک کرنے کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے جی سورس آف فنڈز، جو آپ نے فنڈز لینے ہیں اپنا بزنس کھڑا کرنے کے لیے، وہ تین قسم کے فنڈز ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلا فنڈ ہے گرانٹ۔ گرانٹ اس فنڈ کو کہتے ہیں جو کہ آپ نے واپس نہیں کرنا ہوتا،
लेकिन जो आपको ग्रांट देगा वो आपको सिंगल मोमेंट पे सारी ग्रांट नहीं दे देगा। ऐसा नहीं कि आपने कहा जी मुझे ग्रांट चाहिए और वो आपको कहेंगे जी ठीक है ये मैंने चेक लिख दिया है ये पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लो। नहीं, जो ग्रांट होती है वो प्रोग्रेस बेस होती है। मोस्टली ग्रांट्स गवर्नमेंट अनाउंस करती है फाइनली प्रोजेक्ट की आपकी इग्नाइट की ग्रांट है और इसी तरह रिसर्च की बहुत सारी ग्रांट्स हैं, लेकिन गवर्नमेंट वो पैसा वापस नहीं मांगेगी। अब वो जो ग्रांट है उस ग्रांट के अंदर प्रोग्रेस बहुत अहम है, क्योंकि जिसने भी ग्रांट विन करनी है वो अपना प्रॉपर प्रोफेशनल प्लान प्रेजेंट करेगा जिसमें वो बताएगा कि मैं इस टाइम पे ये चीज़ डिलीवर करूँगा, और वो जब चीज़ ये माइलस्टोन ये टारगेट वो डिलीवर करेगा उसके बाद फिर उसकी अगली इंस्टॉलमेंट उसको दे दी जाएगी। इसके मुकाबले में हमारे पास दूसरा जो सोर्स ऑफ कैपिटल है वो है लोन। आप किसी से कर्जा लेते हैं, अमूमी तौर पे आमतौर पे ये कर्जा बैंक से लिया जाता है या फिर किसी ऐसे शख्स से जिसके पास पैसा ज्यादा है। जो कर्जा देता है वो अपनी शर्त रखता है कि मैंने इसको सूद समेत वापस लेना है। तो मिसाल के तौर पे बैंक इस तरह का कर्जा देते हैं, आप उनसे कर्जा लेने जाते हैं जी, आप कहते हैं 10 लाख चाहिए, वो कहेंगे जी आप हमें मैं हम आपको 13 लाख ना सॉरी आपको 10 लाख का कर्जा चाहिए, बैंक आपसे वापस 13 लाख लेगा, लेकिन वो जो 13 लाख ऊपर है वो फिर मंथली इंस्टॉलमेंट्स में एडजस्ट कर लेगा। लेकिन लोन आपको वापस पैसे करने होता है। जो तीसरा हमारे पास है वो है इक्विटी कैपिटल। इक्विटी कैपिटल की मिसाल ये है कि आप के पास कोई बिजनेस प्लान है, आपके पास कोई ऐसा आइडिया है जिस पे आप काम कर रहे हैं और आपको थोड़ी बहुत प्रोग्रेस मिल रही है, आपने जो भी प्रोडक्ट या सर्विस बनाई है उसका आप इतना पैसा उससे बना लेते हैं कि आपके अपने अखराजात निकल आते हैं, तो लेकिन आप चाहते हैं कि ये एक्सपैंड हो तो आप किसी वेंचर कैपिटलिस्ट के पास जाएंगे। वेंचर कैपिटलिस्ट वो होते हैं जिनके पास पैसा होता है लेकिन वो बैंक नहीं होते, वो बैंक की एंटिटी नहीं होती। वो आपका आइडिया सुनेंगे, आइडिया सुनने के बाद वो आपके कंपनी का परसेंटेज में हिस्सा ले लेंगे। वो कह देंगे जी हम ठीक है 17% आपकी कंपनी का लेते हैं, 20% लेते हैं, तो वो कंपनी आपसे आपकी वो सॉरी वेंचर कैपिटलिस्ट आपसे आपकी कंपनी का शेयर खरीदेगा और वो शेयर के अगेंस्ट आपको पैसे देगा। अच्छा, मैंने एक ग्रुप के अंदर एक यूट्यूब की वीडियो शेयर की है, ग्रुप में मैंने एक वीडियो शेयर की है, ये प्रोग्राम है शार्क टैंक्स। शार्क टैंक्स जो प्रोग्राम है इसका कॉन्सेप्ट ये है कि मुख्तलिफ लोग जो अपना जो जो समझते हैं उनके पास कोई बिजनेस प्लान है और अच्छा बिजनेस प्लान है, वो लोग अपने बिजनेस प्लान को तैयार करके एक शो है जिसका नाम है शार्क टैंक्स, उसमें आके प्रेजेंट करते हैं। अब शार्क टैंक्स के अंदर इन्वेस्टर बैठे हैं, वो जो इन्वेस्टर हैं वो दो फीमेल हैं और 3 मेल हैं। ये प्लान सुनने के बाद डिसाइड करते हैं कि हमने एक कंपनी का कितने परसेंट हिस्सा लेना है। कभी कभी जो आइडिया बेचना होता है वो खुद बताता है कि मैं इतना परसेंट अपनी कंपनी का बेच रहा हूँ इतने पैसों में, तो वो उस शख्स को बारगेनिंग करते हैं कि भी हम इतने पैसों में नहीं ले सकते, इससे कम या ज़्यादा मिलेंगे। ये एक अच्छा प्रोग्राम है। जो वीडियो आपसे शेयर किया है वो खसूसी तौर पे इसलिए अहमियत रखती है कि जो इस वीडियो के अंदर आइडिया जिस शख्स ने प्रेजेंट किया वो 26 साल का एक लड़का है और वो एक बहुत मैच्योर तरीके से अपने आइडिया को प्रेजेंट करता है और वो सारे के सारे जो वेंचर कैपिटलिस्ट हैं उनको पसंद भी आता है और वो एक की बजाय वो 3 लोगों को अपने साथ जो ग्रुप में इन्वॉल्व कर लेता है। बेचने वो एक को आया होता है लेकिन उसकी पिच इतनी ज़बरदस्त होती है कि वो बाकी लोग भी कहते हैं कि ठीक हम भी इस बिजनेस का हिस्सा बनना चाहते हैं। लेकिन वो सारे के सारे वेंचर कैपिटलिस्ट बेसिकली पैसा देकर उसकी कंपनी का शेयर खरीदते हैं, वो उसके उसे लोन नहीं देंगे। अब सवाल यहाँ पे ये बनता है कि लोन में फिर और इक्विटी कैपिटल में फ़र्क क्या है? शेयर तो उन्होंने खरीद लिया, शेयर के अंदर और लोन के अंदर फर्क ये है कि लोन में रिस्क कम होता है। जितना आपने पैसा लिया होता है आप कमिटमेंट कर लेते हैं जी हमने 10 लाख लिया है, हम 13 लाख वापस करेंगे और हमारी मंथली इंस्टॉलमेंट्स की शरायत भी है। लेकिन इसमें बैंक अपना रिस्क कम कर लेता है, जो कि वेंचर कैपिटलिस्ट हैं वो रिस्क लेते हैं, वो बिजनेस का आइडिया सुनकर उसमें इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन वो इन्वेस्ट ये करते हैं कि जी हमारा जितना परसेंट इसमें शेयर है
उतना परसेंट हर महीने मुनाफा हमें मिल जाए। मिसाल के तौर पे अगर वो बिजनेस शुरू है और वो पहले साल लॉस में गया, दूसरे साल फायदे में गया और तीसरे साल वो फायदा उसका जो प्रॉफिट है वो बढ़ गया, तो अगर किसी ने 10% लिया तो उस प्रॉफिट का 10% हिस्सा वो उस साल उससे ले लेगा। अब जब तक ये कंपनी एग्जिस्ट करती है 10 साल, 20 साल, 25 साल, उतने साल वो उस बिजनेस से फायदा उठाते रहेंगे। इसलिए जो इक्विटी कैपिटल है उसमें रिस्क का फैक्टर ज्यादा है लेकिन उसमें रिवॉर्ड भी ज्यादा है। आगे हम आ जाते हैं बजट के ऊपर। जिस तरह हुकूमत बजट प्रेजेंट करती है जो कि ये बताता है कि इस आने वाले साल में हम अखराजात कैसे करेंगे, हम किस चीज़ को डेवलप, हम अपने मुल्क में किस चीज़ को इम्प्रूव करना चाहेंगे, इसी तरह हर फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन भी अपना एक बजट प्लान करती है। उस बजट प्लान का मकसद ये होता है कि वो फोरकास्ट कर सके कि उसकी सेल वो किस लेवल तक लेकर जाना चाहते हैं और उसके एक्सपेंडिचर्स को वो किस तरह कम करना चाहते हैं ताकि ओवरऑल कंपनी का प्रॉफिट बढ़े। तो जो बजट है वो बेसिकली वो एक प्लान है जो कि एक साल या कुछ टाइम फ्रेम पर मबनी होता है जिसमें टारगेट्स रखे जाते हैं। अ बजट इज अ फाइनेंशियल प्लान, अ बजट इज अ फाइनेंशियल प्लान फॉर डिफाइंड पीरियड ऑफ टाइम, यूजुअली अ ईयर। इट इज एन एस्टिमेशन ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंस ओवर अ स्पेसिफिक फ्यूचर पीरियड ऑफ टाइम। इट इज एन एस्टिमेशन ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंस ओवर अ स्पेसिफिक फ्यूचर पीरियड ऑफ टाइम। इट इज कंपाइल्ड एंड रीवैल्यूएटेड ऑन पीरियोडिक बेसिस। अ बजट इज अ अ बजट इज अ प्रिडिक्शन ऑफ द फ्यूचर फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन कवरिंग यूजली द करंट और द नेक्स्ट फिजिकल ईयर। A complete budget include prediction of all the annual financial statements, but the most concerned aspect of budgeting is income and expenditure budget. Budgeting is an iterative process. Assessments are made repeatedly until a situation is reached where sale exceeds expenditure with a reasonable profit margin. अच्छा जी, जो जो आप बजट जो जो फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन अपना बजट प्लान करती है इसके अंदर कुछ चीज़ें जो फिक्स कर ली जाती हैं, जिस तरह टारगेट्स हो गया और किसको कितना एलोकेट फाइनेंस किया गया, लेकिन टारगेट्स को मीट करने के लिए ये एक इंटरेक्टिव प्रोसेस है जिसमें बजट को रिवाइज भी किया जा सकता है। क्योंकि जब स्ट्रेटेजी बनाई जाती है बजट की तो उसमें देखा जाता है कि हम इस लेट्स सपोज डिफेंस के ऊपर या हम डेवलपमेंट के ऊपर इतना ज़्यादा पैसा खर्चेंगे तो हमें उम्मीद है कि हम अपने प्रॉफिट को इतना इंक्रीज़ कर सकते हैं। प्रॉफिट होता है आपकी सेल्स माइनस एक्सपेंडिचर। लेकिन 1 या 2 महीने आपने डेवलपमेंट पे पैसा खर्च करके देखा, आपको लगा कि वैसा रिजल्ट नहीं आ रहा, आप कहते हैं कि हम थोड़ा सा प्लान चेंज करते हैं, हम स्ट्रेटजी चेंज करते हैं, हम डेवलपमेंट के साथ साथ उसका 0.5 या फिर 20% पैसा हम जो है वो सेल्स में डाल देते हैं, सेल्स को भी इम्प्रूव करते हैं। तो फिर वो दोबारा इवेल्यूएट करते हैं तो उन्हें नज़र आता है कि प्रॉफिट मार्जिन बढ़ना शुरू हो गया। तो ये एक इंटरेक्टिव प्रोसेस है लेकिन गोल ये है कि आप अपना प्रॉफिट मार्जिन बढ़ाना चाहते हो और इसी के लिए आप अपने जो बजट होता है उसके प्लान को अपडेट कर सकते हो। उसके बाद आ जाता है जी सेल्स एंड ऑर्डर इनटेक। सेल इज अ ट्रांजैक्शन बिटवीन टू पार्टीज वेयर द बायर रिसीव्स गुड एंड सर्विसेज एसेट्स इन एक्सचेंज ऑफ मनी। आप गुड एंड सर्विसेज जो बेचोगे उसके अगेंस्ट आपको पैसे मिलेंगे, वो सेल्स में आपके आ जाएंगे। ऑर्डर इनटेक, हर ऑर्गेनाइजेशन की एक प्रोडक्शन लिमिट होती है कि मिसाल के तौर पर अगर आप मास्क बना के बेच रहे हो आपकी 10,000 ऑर्डर पर वीक की कैपेसिटी है तो आप कभी भी 20,000 का ऑर्डर नहीं पकड़ोगे क्योंकि आपको अपनी ऑर्डर इनटेक का पता है कि आप कितने ऑर्डर ले सकते हो और उसकी लिमिट क्या है। कॉस्टिंग, द प्राइस एट विच एन ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड टू सेल अ प्रोडक्ट। एक मिनट, द प्राइस एट विच एन ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड्स टू सेल अ प्रोडक्ट और अ सर्विस डिपेंड्स ऑन द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट, द कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग एंड प्रोवाइडिंग इट, मार्केट कंडीशंस, प्राइस अवेलेबल फॉर कंपीटिंग प्रोडक्ट्स, इलास्टिक डिमांड। जब आपने कोई भी कॉस्ट अपने प्रोडक्ट्स की कॉस्ट एस्टिमेट करनी हो, प्राइस एस्टिमेट करनी हो, तो आप सबसे पहले देखोगे कि उसकी प्रोडक्शन में क्या पैसे खर्चा आ रहा है। उसके बाद आप देखोगे कि मार्केट में कोई और मुकाबले में ये सर्विस दे रहा है। अगर दे रहा है तो आपकी जितना मर्जी प्रोडक्शन में या एक्सपेंस आप उससे
कम या उसके बराबर ही दे सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। और इसके अलावा जो थर्ड बात है वो कि मार्केट में डिमांड कितनी है। अगर डिमांड ज्यादा है तो आप 1 रुपया भी ऊपर बढ़ाओगे तो आपको प्रॉफिट मार्जिन अच्छा जाएगा, लेकिन अगर डिमांड ही कम है तो आप ये करोगे कि अपनी प्राइस को कम से कम पे लाकर सेल करने की कोशिश करोगे। आगे आ गया जी कॉस्टिंग। कॉस्ट रॉ मटेरियल बॉट इन आइटम्स, जो आपकी प्रोडक्ट कॉस्ट है वो कौन से फैक्टर्स उस पे इफेक्ट करते हैं, वो है सबसे पहला रॉ मटेरियल एंड बॉट इन आइटम्स। आपका जो रॉ मटेरियल है वो आपकी कॉस्ट पे इफेक्ट करेगा। फिर उसके बाद कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट, आपका अगर कोई इक्विपमेंट है, लैपटॉप है, आपका 3D प्रिंटर है, कोई भी ऐसा इक्विपमेंट जो आपकी प्रोडक्शन में इस्तेमाल होता है, वो आपकी कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट हो जाएगी। डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, आपने डेवलपमेंट में बंदे बिठाए हुए हैं, उनकी कॉस्ट, ओवरहेड्स। अगर ओवरहेड्स देखा जाए तो ये वो मिसलेनियस एक्सपेंस है जो किसी फाइनेंशियल हेड के अंडर नहीं आएगा, लेकिन ये कंपनी का एक्सपेंस है जो करना ज़रूरी था। कॉस्टिंग, व्हाट फैक्टर्स अफेक्ट कॉस्टिंग प्रोसेस मटेरियल। अब यही जो पीछे हमने स्लाइड के अंदर गोल दायरे देखे हैं उनको यहाँ एक्सप्लेन किया गया है, और ये वो फैक्टर्स हैं जो कॉस्टिंग पे इफेक्ट करते हैं। मटेरियल विच आर बॉट बाय अ कंपनी एंड प्रोसेस्ड एज पार्ट ऑफ द कंपनी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आर कॉल्ड रॉ मटेरियल्स। ब्रॉट इन आइटम्स आर दोज आइटम्स दैट आर बॉट बाय अ कंपनी इनकॉर्पोरेटेड इनटू देयर प्रोडक्शन एज इट इज अनचेंज्ड। द कॉस्ट ऑफ इक्विपमेंट फॉर अ कंपनी इज सिंपली हाउ मच द कंपनी पेड फॉर द इक्विपमेंट। द कॉस्ट ऑफ लेबर इज द सम ऑफ ऑल वेजेस पेड टू द एम्प्लॉयर। ओवरहेड्स आर द कॉस्ट दैट कैन नॉट बी डायरेक्टली एसोसिएटेड विद स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स और सर्विस बट मस्ट बी स्टिल बी कवर्ड बाय द टोटल रेवेन्यू। जो ये पीछे एक्सप्लेन किया है आपको वो ही यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है। हमारे लेक्चर की आज आपकी स्लाइड है जी प्राइसिंग। आपने अपने प्रोडक्ट की प्राइसिंग करनी है। प्राइसिंग इज द मेथड ऑफ डिटरमिनिंग द वैल्यू ऑफ अ प्रोडक्ट विल गेट इन द एक्सचेंज ऑफ गुड एंड सर्विसेज। जो पैसे आप अपनी गुड या सर्विसेज के मुकाबले में लोगे वो प्राइसिंग कहलाता है। द प्राइस दैट अ कंपनी चार्जेस फॉर इट्स प्रोडक्ट सर्विसेज इज कंस्ट्रेंड बाय द फैक्ट दैट रेवेन्यू मस्ट एक्सीड द कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट्स। जो आप पैसे ले रहे हो वो लाजमी तौर पर आपके बनाने में जो अखराजात आए हैं उससे ज़्यादा सेट होनी चाहिए उसकी कीमत। जो सॉफ्टवेयर हाउस से रिलेटेड प्राइसिंग है उसमें 3 फैक्टर्स आते हैं। सबसे पहला है जी प्राइसिंग अ बिड टू प्रोवाइड सर्विस सच एज कंसल्टेंसी डिज़ाइन और प्रोग्रामिंग विद पेमेंट बेस्ड ऑन द एफर्ट्स अप्लाइड। आपने किसी को किसी आप क्योंकि एक आपकी एक IT कंपनी था, आपका सॉफ्टवेयर हाउस है, तो आपने किसी को सर्विस दी, आपने उसको कंसल्टेंसी दी, आपने उसको कुछ डिजाइनिंग करके दी या कुछ प्रोग्रामिंग करके दी विद पेमेंट बेस्ड ऑन द एफर्ट अप्लाइड, और उसके अगेंस्ट आपने जो उसको एफर्ट दी उस चीज़ को डेवलप करने में, तो आप उसकी बेस पे उसको चार्ज करोगे। एक ये मॉडल है। फिर है जी प्राइसिंग द सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट विच समवन हैव ऑलरेडी डेवलप्ड। आपको कंपनी दिखाती है जी ये मुझे इस तरह का पॉइंट ऑफ सेल सिस्टम चाहिए, तो वो जो आपको पहले से उसने बना बना दिखाया उसको देखकर आप प्राइस सिलेक्ट कर लो, फाइनलाइज कर लो, ठीक है हम ये प्रोडक्ट कितने टाइम में बना लेंगे।